With you people. The topic of my today's deliberation is selection of a research topic. It is a very important subject that I have gone through, and I have understood that during the PhD, everyone should research more on this. And there are a number of 23 slides, and I hope all these slides will be able to give answers to all your inquisitiveness. Shall we start with the first slide? Yes, sir. First slide, please. Next slide. Yes, sir. Now, the objectives of the presentation is very clear. We have to understand about qualities of a good research topic. We talk about quality of good research, but quality of good research comes only if you have a good research topic. Then what are the factors to consider when choosing a research topic? Now here I would like to highlight is that you select a topic and start your research work, isn't it? I think it will be very nice if everyone interacts with me. Now, those who are PhD scholars, those who are MPharm scholars, I would like to pose a question here is that what do you do actually? You first select a topic and do the research work, isn't it? So, but you have to think that you should first research for a topic and then start your research. It is not that you select a research topic and then start your research. So you have to go through different factors while choosing a research topic. But then you have to generate ideas that aids in selection of a suitable research topic. This is what I am talking about, objective of the presentation. This is the thing that you will come to know or you will come to understand after going through this presentation. Then choice of the most appropriate research design and strategy. And lastly, outline and write a research scheme and synopsis. Because when you are starting a research, initially you have to submit a synopsis, you have to submit a scheme that what will be your work, what will be around, what will be your requirement, and how will you start it, and what is the timeline within which you will be finishing it, and what will be its, say, hypothetical thing is that the outcomes, what you expect. So if all these things you understand, you can easily go for selection of a research topic. Now next slide, please. Next. Now that is what I am talking about is what is research. Research constitutes of number of things in people's mind, but what we should understand is that when we start a research, we should not have a very much holier than thou attitude that we are doing something new, because research means we are searching which is already present there. So for research, what we say, there is nothing new under the sun. So for research, there is nothing new under the sun. Only thing is that you are trying to discover it somewhere or the other, and you are putting it in front of the people. So you are not doing anything new. Everything under the sun is already present there. It is you, through your research, through your activities, through your experimentation, try to find out something to aid to the knowledge. Now, हेलो हेलो यस सर, आवाज आ रही है आपकी अभी? हाँ, तो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. यस सर. अभी आवाज आ रही है मेरी? यस सर, आपकी आवाज आ रही है. हाँ, तो इसके बाद वाला स्लाइड लगाइए प्लीज. यस सर.
Correct, sir. Okay, fine. Now, research is 99% respiration and 1% inspiration. It says a lot about the research. रिसर्च में आपको मेहनत करते जाना है और इसीलिए हमने कहा है कि रिसर्च इज 99% प्रेस्पिरेशन एंड 1% इंस्पिरेशन. देयर आर स्मॉल डेफिनेशंस ऑफ रिसर्च. रिसर्च इज अ सिस्टमैटाइज्ड एफर्ट टू गेन न्यू नॉलेज. हियर आई एम टॉकिंग अबाउट न्यू नॉलेज. दैट नॉलेज इज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एंड यू हैव टू फाइंड इट आउट. रिसर्च इज टू सी एंड टू थिंक व्हाट नोबडी एल्स हैज सीन और थॉट. So there is a very important thing that I would like to discuss here while talking about research is that there are two ways of doing your research. One, you work on something that no one has ever worked. And second is you work on something where number of people have worked, and what you find or what you want to see is that what are the gaps in those works where you can find out a niche for yourself and create a new knowledge. So that is what is research. Research is to see and to think what nobody else has seen or thought. Next, please. Next slide. Yes, sir. Now, before going to the major portion of my dissertation, of my this presentation, would you please go to next slide? Yes. Now here is a very interesting thing. Back, please. Back, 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 back. Yes, sir. Back, back, jaiye. Yes, sir. Back, jaiye. Please go back. नहीं नहीं इसके बाद वाला इसके बाद वाला. Yes, sir. Slide number 7. Slide number 7. Yes, sir. ये स्लाइड नंबर 6 अभी आप जो दिखा रहे हैं आप स्लाइड नंबर 7 पे जाइए. यस वेट हियर. नाउ नंबर ऑफ पीपल हु आर प्रेजेंट हियर इन दिस ऑगस्ट गैदरिंग दे हैव डन देयर पीएचडीज दे माइट हैव डन देयर पोस्ट डॉक्टरेट्स बट मेनी ऑफ अस डू नॉट नो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन थीसिस एंड डिसर्टेशन. सो दैट इज व्हाई आई हैव पुट दिस हियर व्हाइल गोइंग थ्रू माय लिटरेचर रिव्यू अबाउट दिस होल प्रेजेंटेशन. आई फाउंड आउट दैट इन यूएस shorter than a dissertation and involves what is the meaning of thesis. It helps in the to earn a master's degree. Okay, whereas in Europe thesis means original research work that helps to obtain a PhD degree, while vice versa in US dissertation is submitted to obtain a doctorate degree, whereas in Europe and UK that is it is a part of a master's degree involving a broad research project. So while using these words thesis and dissertation interchangeably, we should always give it a thought that which place we are from. When you are in a thesis, when you are in a, say US, you will be submitting a thesis for your master's degree. When you are in UK, you will be submitting your thesis for a PhD degree. And because we were ruled by United Kingdom for a very long time, that is why in India, when we submit a thesis, that is for the purpose of obtaining a PhD degree, and we submit a dissertation, that is for obtaining a master's degree. Okay, hope I am clear. Now next slide, please. That is slide number 8. Slide number 8, please. Hello. Yes. Now this is a very important slide because this will give you the crux of the whole thing of the research. Now here I'll be showing you what a typical thesis, a dissertation or project report is all about. That is, we have to think about the future first. That is, when you are submitting a thesis or a dissertation or a project report, what are the different sections? What are the different sections that are present? First is research title. I'm not saying the topic, but research title that encompasses the topic. Then there is introduction. Then there is research problem in the introduction. We talk about research problem. We talk about hypothesis. We talk about aim and objective.
We talk about research, design, and plan of work. Thereafter, we write literature review. Then we write materials and methods, results, discussion, conclusion, publication, and patents. So here I have divided this whole thing into three parts. The first part you will see is that which comprises of research title, introduction, and the paraphernalia of the introduction, that is research problem, hypothesis, aim and objective, research design and plan of work. अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंदी में भी बोलने की कोशिश करूंगा जिससे कि मैं चीजों को और ज्यादा क्लेरिफाई कर सकूं। आप लोगों को ये जानना जरूरी है कि ये जो प्राथमिक जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ, दो चीजें, फर्स्ट एंड सेकंड, दैट इज रिसर्च टाइटल और इंट्रोडक्शन, और तीसरा जो है दैट इज लिटरेचर रिव्यू। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, दैट इज लिटरेचर रिव्यू। जो आपका रिसर्च टाइटल है, जो आपका इंट्रोडक्शन है, जो आपका रिसर्च प्रॉब्लम है, हाइपोथेसिस है, एम ऑब्जेक्टिव है, रिसर्च डिजाइन एंड प्लान ऑफ वर्क है, ये सब कहां से आता है? फ्रॉम एक्सटेंसिव लिटरेचर रिव्यू। बिना लिटरेचर रिव्यू के आपका ये प्राथमिक चीजें कभी भी आएंगी ही नहीं। हम भले अपना लिटरेचर रिव्यू बाद में लिखते हैं, इजंट इट? अब क्या होता है, जब आपके पास ये सारी चीजें आ जाती हैं आपके लिटरेचर रिव्यू करने के बाद, एक्सटेंसिव लिटरेचर रिव्यू, इसलिए मैं बार बार आपसे ये कह रहा हूं कि बिफोर स्टार्टिंग योर रिसर्च यू शुड रिसर्च फॉर योर टॉपिक, यू शुड रिसर्च फॉर एवरीथिंग दैट यू नीड टू डू। सो योर रिसर्च स्टार्ट्स नॉट आफ्टर द टॉपिक हैज बीन डिसाइडेड, योर रिसर्च स्टार्ट्स मच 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 बिफोर योर टॉपिक हैज बीन डिसाइडेड। आफ्टर extensive research of the literature review, you get all these things. इसके बाद जो बाकी चीजें हैं वो क्या है, आपका by product। बाकी सारी चीजें आपके by product है, क्योंकि हमने literature review के द्वारा ये सारी चीजें जान ली हैं कि research problem क्या है, hypothesis क्या है, aim and objective क्या है, research design क्या है, और plan of work क्या है। अब इनके by products क्या क्या हैं? Material and method। उस material and method से हमको result मिलेगा, उस रिजल्ट से हम डिस्कशन पे जाएंगे, उस डिस्कशन से हम कंक्लूजन पे जाएंगे, और इन सब चीजों के दौरान हमने जो चीजें सीखी हैं, जो चीजें जाना है, उसको या तो हम पब्लिकेशन के रूप में देंगे या तो फिर हम उसको पेटेंट के रूप में जाएंगे। तो जब हम एक टॉपिक के बारे में सोच रहे हैं, तो टॉपिक के बारे में सोचने के पहले हम ये जानना है कि उसका पास्ट क्या है, उसका प्रेजेंट क्या है, और उसका फ्यूचर क्या है। और ये सब चीजें मैं बार बार बोलूंगा कि बिना लिटरेचर रिव्यू के इन चीजों को आप नहीं पहुंच पाएंगे। आगे के स्लाइड्स में इन चीजों के बारे में मैं आपको और विस्तार से बताऊंगा, और तब आपको ये समझ में आएगा कि एक रिसर्च टॉपिक को सेलेक्ट करना या चूज करना या उसका चॉइस करना कितना इंपॉर्टेंट वर्क है और कितना कठिन काम है। अगला स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड, दैट इज स्लाइड नंबर 9। स्लाइड नंबर 9, now this is slide number 9. Here I will talk about solving the ambiguity, getting inside the research topic. So here I have shown you two pictures. ye aap logo dikh rahe hain do picture. pehla picture mein aap ye dekhiyega ki ek ladke ko blind fold kiya gaya hai, matlab uske aankh pe kapda bandha gaya hai aur usko ek danda pakdaya ja raha hai, theek hai? now what is that danda? that danda signifies the आइडिया कि भाई आपको इस पर्टिकुलर चीज पे काम करना है, और फिर उसको छोड़ दिया जाता है कि चलिए आप काम करिए। आपने सही उसको लिटरेचर रिव्यू नहीं किया है, उसके बारे में कोई जानकारी आपको नहीं है, बस आपने एक आइडिया का भरोसा कर लिया, उस आइडिया के भरोसे आप चल रहे हैं। अब दूसरे फोटो में आप देखिए क्या हो रहा है, उस लड़के के पास आइडिया है, वो उसको उसकी आंखें बंद है, क्यों? क्योंकि उसने लिटरेचर रिव्यू नहीं किया हुआ है, और इन आंखों के बंद होने की वजह से वो तमाम जगह पे घूम फिर रहा है, परंतु अपने जो उसको गंतव्य है, जो उसका गोल है, जो उसका फोकस है, उस तक वो पहुंच नहीं पा रहा है। तो इसीलिए हम यहाँ पे बात शुरू करेंगे कि वी हैव टू सॉल्व द एम्बिग्युइटी, दैट इज वी हैव टू गेट इनसाइड द रिसर्च टॉपिक। विदाउट नोइंग एवरीथिंग अबाउट द रिसर्च टॉपिक, वी जस्ट कैनॉट वर्क विद अ सिंगल आइडिया। कि हमारे पास एक आइडिया है और हमने काम शुरू कर दी, ऐसा हो नहीं सकता है। उसके लिए आपको तमाम प्रकार की तैयारियों की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, दैट इज स्लाइड नंबर 10। यस सर। एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू?
यस सर। हेलो, क्या मैं सभी लोगों को सुनाई दे रहा है? यस सर। यस सर, तो यहाँ पे मैं एक चीज आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा। सर सबको सुनाई दे रहा है? यस सर। सर जस्ट अ सेकंड। तो इसमें से कितने सारे लोग, बच्चे की आवाज आ रही है, म्यूट करिए, म्यूट करिए। यस प्लीज कैरी ऑन सर, कैरी ऑन। हाँ, हियर आई वुड लाइक, मैं आप लोगों का सहयोग चाहूंगा कि जितने लोगों ने पीएचडी किया हुआ है या जो पीएचडी करने वाले हैं, यहाँ पे थोड़ा सा मेरे साथ इंटरेक्ट करेंगे। मैंने बहुत सारा लिटरेचर रिव्यू किया है इसके बारे में, और ये कुछ मैंने प्रॉब्लम्स यहाँ पे बताई हैं कि व्हाट आर दी प्रॉब्लम्स इन सिलेक्शन ऑफ टॉपिक। इसके अलावा आप लोगों को क्या, आप लोगों ने कोई टॉपिक सेलेक्ट करने के पहले कोई प्रॉब्लम फेस किया था या नहीं किया था, कोई मुझे इसके बारे में अपना फीडबैक देना चाहेगा तो आई विल बी वेरी हैप्पी। इज देयर एनीवन हु कैन गिव मी अ फीडबैक? ओके फाइन, आई विल स्टार्ट विद द फर्स्ट टॉपिक, द फर्स्ट थिंग, द फर्स्ट पैरामीटर, द ऑब्सेशन विद फाइंडिंग अ रिसर्च टॉपिक। Now, what are these problems in selection of a topic? You are very much obsessed. Obsessed मतलब आप हमेशा उसी चीज के बारे में, जिसके साथ भी मिलते हैं आप उसी चीज के बारे में बात करते हैं। साधारण बातचीत की भाषा में आप क्या कहते हैं, भाई मैं कौन सा टॉपिक लूं, भाई कौन सा टॉपिक अभी चल रहा है, कौन सा टॉपिक लेने से मैं काम इजिली कर सकता हूँ। सो योर दिन रात आप केवल एक ही चीज सोचते रहते हैं, जिस भी टीचर से मिलेंगे, जिस भी दोस्त के साथ मिलेंगे, जिस भी रिसर्च स्कॉलर के साथ मिलेंगे, व्हाट यू विल डू, यू विल कीप ऑन आस्किंग देम। नाउ दिस साउंड्स वेरी एब्सर्ड, एब्सर्ड मतलब ये बड़ा विचित्र टाइप की चीज है जो आप लोगों के सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ, परंतु यह है। हम टॉपिक क्यों नहीं डिसाइड कर पाते हैं, क्योंकि हम उसके अंदर इतना ज्यादा ऑब्सेस्ड रहते हैं कि हम असली चीज देख ही नहीं पाते हैं, हम चारों तरफ घूमते रहते हैं। दूसरी बात क्या होती है एक टॉपिक सेलेक्ट करने में, द ड्राइव टू डाइव डीपर एंड डीपर। हम क्या करते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं, और जब हम थोड़ा सा लिटरेचर पढ़ते हैं, हम तमाम चीजों को छोड़ के हम उसके अंदर ही तरफ चले जाते रहते हैं। हम इतना ज्यादा उसकी स्टडी करना शुरू कर देते हैं कि अल्टीमेटली होता क्या है कि हम अपना फोकस ही खो देते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि हम क्या ढूंढने के लिए निकले थे। हम केवल क्या है कि लिटरेचर आफ्टर लिटरेचर, बुक आफ्टर बुक, discussions after discussions, then you call it say brainstorming, we discuss, we brainstorm, we read, we go through different literatures, आप गूगल कर लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, और अल्टीमेटली हो क्या रहा है, आप उस चीज का रिकॉर्ड नहीं रख पा रहे हैं। आप उसके अंदर इतना ज्यादा डूब गए हैं कि आपने अपना फोकस खो दिया है, और चूंकि आपने फोकस खो दिया है इसलिए आप अपना टॉपिक नहीं सिलेक्ट कर पा रहे हैं। अब तीसरा पॉइंट जो मैंने यहाँ पे किया है, फाइंडिंग वन विच यू फील कंफर्टेबल विदाउट बीइंग इन्फ्लुएंस्ड बाय एनीवन टू चेंज द डायरेक्शन। नाउ हियर द रोल ऑफ पीयर्स इज वेरी मच से डिस्टर्बिंग। वंस यू हैव सिलेक्टेड अ टॉपिक एंड यू आर नॉट कंफर्टेबल विद इट, दैट इज आप में क्या है कि वो आत्मविश्वास नहीं है कि मैंने टॉपिक सही सिलेक्ट किया है या नहीं सिलेक्ट किया है, तब क्या होता है कि आप 10 लोगों की बातों से प्रभावित हो जाते हैं। आपको लगने लगता है कि कोई बोलता है यार ये काम कैसे करके होगा, कोई ये बोलता है इस पे तो 10 लोगों ने काम कर लिया है, तू क्यों कर रहा है इस पे। तो ये दोनों चीजें आती हैं कि नहीं, ये आप लोग जानते हैं, पीपल टॉक अबाउट इट, अरे यार इसके ऊपर तो हजारों पेपर है यार, तू इसी के ऊपर क्यों काम कर रहा है यार, इस पे तो आज तक किसी ने काम कुछ किया ही नहीं है, तू इसके बारे में क्या जानता है। तो क्या होता है कि आपका आत्मविश्वास जो है डगमगा जाता है, और फिर आप ये सोचने लगते हैं कि मैंने टॉपिक सही लिया है या गलत लिया है, मेरे को टॉपिक चेंज कर लेना चाहिए। और कई बार क्या होता है कि ये शुरू में हो जाए तो अच्छी बात है, पता चला आप एक साल काम किए, उसके बाद फिर आपको आता है अरे यार मैंने सही लिया है या नहीं लिया। क्यों? क्योंकि आपने पहले से अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं किया है, आपने पहले से ये नहीं सोच कर रखा है कि ये टॉपिक आपके लिए कंफर्टेबल है कि नहीं। मैं इसलिए यहाँ पे कंफर्टेबल बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि आप जब एक टॉपिक सेलेक्ट करते हैं उसके साथ आपको साल, दो साल, तीन साल, चार साल चलना पड़ता है जब तक कि आपका काम समाप्त नहीं हो जाए। और इस दौरान अगर आप में वो आत्मविश्वास नहीं है कि आप उस टॉपिक को पकड़ के चल सके,
तो आपका टॉपिक का सिलेक्शन जो है हमेशा प्रॉब्लम सम रहेगा। यहाँ पे आपके दोस्त आपके बहुत बड़े दुश्मन होते हैं, आपके क्लासमेट्स आपके बहुत बड़े दुश्मन होते हैं, आपके बहुत सारे टीचर्स बहुत बड़े दुश्मन होते हैं, क्योंकि वो हमेशा खामियां निकालते हैं। क्योंकि आपको यहाँ पे सोच के रखना है कि आपने जो टॉपिक लेके चला है, आपको उसको काम लेके चला हुआ है, वो कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आएंगी, कहीं कोई ना कोई बॉटलनेक्स आएंगे, कोई ना कोई इश्यूज आएंगे। और उस समय अगर कोई ये कह दिया कि मैंने पहले ही कहा था कि इस टॉपिक को मत लो, इस पे काम नहीं हो पाएगा, सो व्हाट हैपेंस, आपका कंफर्ट जोन से आप बाहर निकल जाते हैं, आपका आत्मविश्वास डगमगा जाता है। तो आप जब एक टॉपिक को सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपको बहुत उसको ठोक बजा के लेना है। तो दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम इन सिलेक्शन ऑफ अ टॉपिक, दैट इज यू डू नॉट हैव कंफर्ट विद इट। Then next topic is lack of knowledge about the current issues and literature. आपको बारे में आपने बहुत ज्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं किया। यहाँ पे दूसरा जो पॉइंट मैंने आपको बताया था कि आपने बहुत ज्यादा पढ़ाई कर ली है, तो आपने आपका फोकस जो है वो चला गया है। अब आपने बिल्कुल भी पढ़ा लिखा नहीं है, तो वो आपका चौथा पॉइंट आ रहा है, जिसकी वजह से आप सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। देन देर इज अनएक्सप्लोर्ड एरियाज, ऐसे एरिया जिसके ऊपर किसी ने काम नहीं किया है, एक चीज होती है। और दूसरा अनलिमिटेड नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स in pharmacy only, if a person has done his or her MPharm in say pharmaceutics or pharmaceutical chemistry or whatever it is, so you will find both of these things ki kisi kisi cheez ke upar bahut zyada kaam ho chuka hai, bahut sare subjects usme available hain, aur un subjects mein se select karna aapke liye dikkat ki baat aa rahi hai, ya fir kuch areas aise hain jo bilkul hi jiske upar koi kaam nahi hua hai। इन दोनों परिस्थितियों में आप घबरा जाते हैं, आप सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं कि इसमें से कौन सा टॉपिक मैं सिलेक्ट करूं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि हमारे भारत में और शायद पूरे विश्व में अवेलेबल नहीं है, देयर इज नो इफेक्टिव सिस्टम ऑफ काउंसलिंग अवेलेबल टू गाइड द स्कॉलर। देयर इज नो इफेक्टिव सिस्टम, इवन एट अ वेरी से ओल्ड एज आई स्टार्टेड माय डूइंग माय पीएचडी व्हेन आई वेंट टू माय गाइड एंड दिस थिंग हैपेंस विद एवरीवन। What does your guide say? Your guide does one of the two things. First thing is, कि बेटा इस चीज के ऊपर काम कर लो, you are very happy. और यहीं से आपका जो पतन है वो शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपके गाइड ने आपको एक टॉपिक दे दिया है और उस टॉपिक की वजह से क्या हो जाता है कि आपने कोई लिटरेचर रिव्यू नहीं किया है, तो आपको मालूम नहीं है कि उसके साथ आप कंफर्टेबल हैं कि नहीं है, उसी को लेकर आप काफी दिनों तक चल पाएंगे या नहीं चल पाएंगे, उस पर आप सही काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, उसका जो आउटकम है आपको मालूम नहीं रहता है। क्यों? क्योंकि वो आपके गाइड ने दिया हुआ है, आपके सुपरवाइजर ने दिया हुआ है, आपके पास प्रॉपर काउंसिलिंग नहीं है। या फिर आपके गाइड क्या बोलते हैं, आप अपना टॉपिक सेलेक्ट करो, तो यहाँ पे फिर आप तकलीफ में आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि या तो आपको एक चीज बोल दिया गया है कि आप इस चीज को ले लो या आप खुद ढूंढ लो, परंतु देयर इज नो प्रॉपर सिस्टम ऑफ काउंसलिंग। व्हाई प्रॉपर सिस्टम ऑफ काउंसलिंग इज रिक्वायर्ड? बिकॉज एवरी स्टूडेंट, एवरी स्कॉलर जो वहां एक अपने सुपरवाइजर के पास जाता है इज ए यूनिक पर्सन, उनका खुद का एप्टीट्यूड अलग होता है, सबका एप्टीट्यूड अलग होता है। हम एटीट्यूड की बात करते रहते हैं, ठीक है एटीट्यूड जरूरी है काम करने के लिए, परंतु एक एप्टीट्यूड भी जरूरी है। सपोज आपके गाइड ने आपको एक टॉपिक दे दिया है जिसके लिए आपके में कोई एप्टीट्यूड नहीं है, मतलब आप उसके काबिल नहीं है, आप उसके लायक नहीं है, तो आप उस काम को नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत बड़ी चीज है कि आप जब एक टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए जाते हैं तो पहले अपनी सीमाओं को पहचानिए। यू नो वॉट यू आर एंड हाउ यू कैन वर्क, वॉट आर द थिंग्स यू कैन कंफर्टेबली वर्क विथ। सो दिस सिस्टम ऑफ काउंसलिंग इज एब्सेंट एंड लैकिंग एवरीवेयर, सो वी डू नॉट find a proper topic and there is a problem in selection of a topic. Now the next is difficulty in finding gaps in existing body of knowledge. Here I am talking about when enough work has been done on a particular topic, on a particular subject, on a particular say motive, and there you have to find out that what is the gap, what is missing which you can fill. So this is very difficult and hence you cannot get a topic. Then motivation and aptitude I have already talked about, that is for you have to be motivated, you have to have that aptitude if you have to select a topic. Until unless you have these two things, you find something and you get motivation and you have an aptitude for it, you select a topic. But if you do not get motivation, if you do not have an aptitude, it becomes difficult to select a topic.
then you also have to think about the restrictions. Restrictions in the form of the supervisor, whether the supervisor is capable of supervising you on a particular topic, what are the finances available, what are the resources available. Here, resources in the sense is that the place of work, what sort of equipments are available there, what are machineries are available there, what are the chemicals available there, if they are available or not. अगर ये सब चीजें अवेलेबल नहीं होंगे तो आप कितना भी अच्छा टॉपिक सिलेक्ट करके बैठ जाइए, आप अपना काम नहीं कर पाएंगे. फिर एक टाइमलाइन, यहाँ पे टाइमलाइन का मैं डिस्कस करना चाहूंगा कि मैं मेरी जानकारी में यहाँ पे बहुत सारे बच्चे थर्ड सेमेस्टर में या थर्ड ईयर में है, दे विल बी गोइंग टू फोर्थ ईयर नेक्स्ट ईयर, इजंट इट. तो जब वो फोर्थ ईयर में जाएंगे तो उनको अपना बी फार्म का एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट जमा करना पड़ेगा, तो उनके लिए टाइमलाइन कितना रहता है, मुश्किल से 3 महीना. कुछ बच्चे जो हैं जो एम फार्म के हैं, एम फार्म का जो प्रोजेक्ट करना पड़ेगा तो उनके पास टाइमलाइन क्या रहता है, ऑलमोस्ट 1 ईयर. जो पीएचडी कर रहे हैं उनके पास टाइमलाइन क्या है, अनंत है. परंतु हम इसको अनंत इसलिए नहीं बोल सकते हैं क्योंकि उस व्यक्ति को अपना काम समाप्त करना है आज नहीं तो कल, 2 साल 3 साल 4 साल के अंदर, क्योंकि उसे फिर अपनी कुछ नौकरी करनी है, उसका कुछ फ्यूचर गोल्स भी है, उसको भी फुलफिल करना है. तो जब आप एक रिसर्च टॉपिक सिलेक्ट करते हैं तो उसमें जब आप टाइमलाइन को इंक्लूड नहीं करते हैं, रिसोर्सेज को इंक्लूड नहीं करते हैं, रिक्वायरमेंट ऑफ फाइनेंस को इंक्लूड नहीं करते हैं, एक एक्सपर्टाइज को इंक्लूड नहीं करते हैं, टेक्निकल हेल्प को इंक्लूड नहीं करते हैं, तो क्या होता है कि आपका जो टॉपिक है वो बराबर सिलेक्ट नहीं हो पाता है. एंड फाइनली योर फ्यूचर प्रोफेशनल गोल्स, दैट इज वेयर डू यू वॉन्ट टू वर्क, आपका कार्य क्षेत्र क्या होगा. अगर आपको इसकी जानकारी सही नहीं है तो आपका टॉपिक भी सही सिलेक्ट नहीं होगा. अगर आप टीचिंग में जाना चाहते हैं तो आपका टॉपिक अलग प्रकार का होगा. अगर आप फर्दर रिसर्च के लिए जाना चाहते हैं तो आपका टॉपिक अलग प्रकार के होगा. अगर आप इंडस्ट्री में जाना चाहेंगे तो योर सिलेक्शन ऑफ टॉपिक शुड बी एंटायरली डिफरेंट. सो व्हेन यू आर सिलेक्टिंग ए टॉपिक, यू शुड ऑलवेज हैव अ क्लियर कट फ्यूचर प्रोफेशनल गोल कि मुझे इस काम को समाप्त करने के बाद, इस थीसिस को सबमिट करने के बाद, इस डिसर्टेशन को सबमिट करने के बाद मुझे आगे जाके क्या करना है. चाहे वो बी फार्म फाइनल ईयर का स्टूडेंट हो, चाहे वो एम फार्म फाइनल ईयर का स्टूडेंट हो, चाहे वो पीएचडी का स्टूडेंट हो, कहीं का भी रिसर्च स्कॉलर हो या कहीं का भी स्टूडेंट हो किसी भी जगह का, उसको ये चीज हमेशा सोचना है कि जैसे बी फार्म फाइनल ईयर वाले को यह सोचना है कि आगे जाके उसको एम फार्म करना है या नहीं करना है. अगर उसे एम फार्म नहीं करना है तो उसको इस प्रकार का रिसर्च टॉपिक सेलेक्ट करना चाहिए जो उसको बी फार्म समाप्त करने के बाद किसी भी नौकरी में एक एज दिला सके. सिमिलरली अगर कोई एम फार्म कर रहा है, एम फार्म फाइनल ईयर के समय में वो काम कर रहा है, अगर उसे पीएचडी नहीं करनी है तो उसका टॉपिक इस प्रकार का होना चाहिए कि उस रिसर्च को कंप्लीट करने के बाद, उस डिसर्टेशन को सबमिट करने के बाद वो जो भी चीजें सीखता है वो उसके कार्य क्षेत्र में उसे काम में आ सके. एंड सिमिलरली अगर उसको पीएचडी करनी है तो उस प्रकार से सोचे. तो यहाँ पर हम, मेरा ये कहना है कि सब चीजों को देखने के बाद, ऑल ऑफ दीज पॉइंट्स आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट एंड दीज पोज प्रॉब्लम इन सिलेक्शन ऑफ अ टॉपिक. अगर आपको इनमें से किसी भी चीज के बारे में जानकारी नहीं है, इफ यू लैक द नॉलेज, इन दैट केस इट बिकम्स वेरी प्रॉब्लमसम इन सिलेक्शन ऑफ अ टॉपिक. नाउ नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड, स्लाइड नंबर 11. Slide number 11, please. Yes, sir. मेरी सारी बातें सुनाई दे रही कि नहीं दे रही हैं भाई? Yes, sir. ठीक है. Yes, sir. अगर जहां पर भी मैं क्लियर नहीं हूंगा आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं मेरे से. क्या yes, इसमें बहुत सारी चीजें मैंने ऑनलाइन भी ढूंढा हुआ है, परंतु कुछ चीजें जो हैं मेरे खुद के लाइफ में जो मैंने भोगा है, जो पीएचडी के समय में या एमफार्म के समय में, उन सब चीजों को भी मैं इसमें इंक्लूड किया हूं. अब ये है रोल एंड फीचर्स ऑफ टॉपिक. ये एक रिसर्च टॉपिक है, क्या रोल प्ले करता है और उसे क्या क्या फीचर्स होते हैं. तो सबसे पहला पॉइंट आप यहां पर देखेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ ए रिसर्च प्रोजेक्ट, अ केयरफुली चूजन टॉपिक इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स अ सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ द वर्क. अगर आपने टॉपिक सही सिलेक्ट किया है, मतलब उसको अच्छे से ठोक बजा के हर प्रकार की चीजें अगर आपने देख ली है उसके बारे में, तो आपका क्या हो जाएगा, इट विल एक्ट एज ए स्टार्टिंग पॉइंट. वो आपके ऊपर बर्डन नहीं बनेगा, एक स्टार्टिंग पॉइंट बनेगा और दिस विल बी द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स ए सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ द वर्क. दैट इज एज वी से इन इंग्लिश, वेल बिगन इज हाफ डन. अगर आपने पहला चीज अगर सही तरीके से कर लिया
तो आपका आधा काम ऑलरेडी हो गया है, मतलब आपने आधा किला फतह कर लिया है. सेकेंड थिंग इज दैट द टॉपिक सेट्स द डायरेक्शन ऑफ द एंटायर रिसर्च वर्क. ये बहुत ही सिंपल सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है, द टॉपिक सेट्स द डायरेक्शन ऑफ द एंटायर रिसर्च वर्क. अब मैं यहां से आप लोगों को स्लाइड नंबर 8 को बार बार याद करने के लिए बोलूंगा, जहां पे मैंने आप लोगों को बताया था कि एक लिटरेचर मतलब एक थीसिस में क्या क्या चीजें होती हैं. उसमें इंट्रोडक्शन होता है, उसमें टाइटल होता है, उसमें लिटरेचर रिव्यू होता है, उसमें हाइपोथेसिस रहता है, एम्स रहता है, ऑब्जेक्टिव्स रहता है. फिर बाद में अब ये जो दो तीन पोर्शन में हमने उसको डिवाइड किया था, आप उस चीज को फिर से अपने दिमाग में रन करिए कि एक थीसिस में क्या क्या चीजें होती हैं. एक थीसिस में सबसे पहले क्या रहता है, आप जब थीसिस छापते हैं तो उसमें एक टाइटल रहता है, ठीक है ना. उस टाइटल के बाद क्या रहता है, एक इंट्रोडक्शन रहता है. उस इंट्रोडक्शन में हाइपोथेसिस रहेगा, प्रॉब्लम्स रहेंगे, आपका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स रहेगा, प्लान ऑफ वर्क रहेगा. दूसरा पोर्शन जो है उसका वो क्या है, दैट इज लिटरेचर रिव्यू. और तीसरा पोर्शन जो बाई प्रोडक्ट वाला पोर्शन है उसके बारे में मत सोचिए. उसके बारे में इसलिए मत सोचिए क्योंकि अगर आपने अपने जो पहले जो दो पोर्शन है अगर उसको आपने भले से सोच लिया है, अच्छे से सोचने के बाद, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करने के बाद, एक अपने दिमाग को क्लियर करने के बाद आपने एक सही टॉपिक सिलेक्ट कर लिया है, तो वो आपके बाकी सारी चीजों को बहुत ही सरल बना देता है. थर्ड पॉइंट जो यहाँ पे मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, राइट सिलेक्शन रिजल्ट्स इन अचीविंग हाफ ऑफ द रिसर्च प्रपोजल. कि आपने आधा काम पहले ही हो गया आपको अगर आपने सही सिलेक्ट किया है. अब यहाँ पे दो चीजें हैं रिसर्च प्रपोजल के लिए, मैं यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ हूँ कि कई जगह पे क्या होता है, बिफोर स्टार्टिंग द रिसर्च यू हैव टू सबमिट ए सिनॉप्सिस, दैट इज योर रिसर्च प्रपोजल, कि व्हाट यू प्लान टू डू, व्हाट इज योर टाइटल, व्हाट इज योर टॉपिक, एंड हाउ डू यू प्लान टू प्रोसीड फॉर इट, एंड व्हाट इज योर फ्यूचर आउटकम. इफ यू हैव डन योर लिटरेचर रिव्यू वेल, देन व्हाट विल हैपन, एंड आफ्टर डूइंग दैट literature review you have found a suitable topic and you have rightly selected it, that means your synopsis will be passed. Now the synopsis will be passed for starting your work, or at times the synopsis helps you to get scholarships also, so finances are also taken care of. So isliye hum ye kehte hain the feature of a good topic is right selection results in achieving half of the research proposal. This consequently helps in attainment of 70% of research work. अगर आपका research proposal pass हो गया, अगर आपको कोई grant मिल गया, तो ये आपका 70% काम आपका कर दिया उसने. क्यों? क्योंकि अगर आपका proposal pass हो जाता है, आपको काम करने की अनुमति मिल जाती है, आपको कहीं से इसके वजह से grant मिल जाता है, तो आपके finances जो हैं वो easily meet out होते हैं. केमिकल्स, इक्विपमेंट्स, ग्लासवेयर्स, ये सब चीजें आपको इजीली मिल जाती है. तो इसलिए कहा गया है कि राइट सिलेक्शन रिजल्ट्स इन अचीविंग हाफ ऑफ द रिसर्च प्रपोजल, दिस कंसीक्वेंटली हेल्प्स इन अटेनमेंट ऑफ 70% ऑफ रिसर्च वर्क. नेक्स्ट फीचर इज दैट इट हेल्प्स इन डिमॉन्स्ट्रेटिंग द यूजफुलनेस ऑफ योर स्टडी. अब इस सेंटेंस को मैं तोड़ तोड़ के आपको एक साथ डिस्कस करूंगा. पहला पार्ट क्या है, इट हेल्प्स इन डिमॉन्स्ट्रेटिंग द यूजफुलनेस ऑफ योर स्टडी. मतलब आप जो भी काम कर रहे हैं, वेदर इट इज अल्टीमेटली एप्लीकेबल, यूजफुल इन योर डे टू डे लाइफ और नॉट, दैट इज इम्पॉर्टेंट. आप जो रिसर्च कर रहे हैं वो केवल एकेडमिक इंटरेस्ट के लिए नहीं होना चाहिए कि आपने चार पेपर छाप दिए, आपने बहुत अच्छे अच्छे जगह पे पेपर छाप दिए, आपको फलाना इम्पैक्ट फैक्टर मिल गया, इतने पॉइंट मिल गए, परंतु उसकी यूजफुलनेस क्या है सोसाइटी को, उसकी यूजफुलनेस क्या है ह्यूमैनिटी को, उसकी यूजफुलनेस क्या है फॉर द बॉडी ऑफ नॉलेज को. तो अगर आपका टॉपिक सही होगा तो उसकी वजह से आपका काम सही होगा, और जब आपका काम सही होगा तो क्या होगा, इट विल बी द यूजफुल. द सेकेंड पर्सन नाउ वी विल ऑफ दिस सेंटेंस वी विल डिस्कस, ऑफरिंग अस एन ओकेजन फॉर राइटिंग व्हाट वी वांट टू से. When you select a proper topic, it will give us a clear-cut mind and we are focused and we can write down exactly what we want to say, which in turn represents the core subject matter of scholarly communication. And this converts into scholarly communication, that means your research papers. But however, we cannot forget the first part of the sentence, that is, it should be useful.
it should be capable of demonstrating the usefulness of the study. At the same time, it should also produce scholarly communication. It should add to the body of the knowledge. So this is the feature of a good research topic. The next is choosing research topic is a developmental exercise. ये आप सभी लोग मेरे साथ सहमत होंगे जिन्होंने पीएचडी किया हुआ है कि रिसर्च टॉपिक को सेलेक्ट करना, एक सही रिसर्च टॉपिक अगर आपके पास है तो ये एक डेवलपमेंटल एक्सरसाइज है। डेवलपमेंटल एक्सरसाइज किस प्रकार से है, ये आपके आइडियाज को रिफाइन करती है, नए नए आइडियाज जन्म देती है, मतलब आपके मस्तिष्क को ये काम करने के लिए मजबूर करता है कि आपका मस्तिष्क सोचता है उसके बारे में, चीजों के बारे में, इट कीप्स ऑन थिंकिंग अबाउट इट एंड कम्स विद अ न्यू ideas. You generate new ideas. You generate ideas that is useful for the society. You generate ideas which is useful for the body of the knowledge. You generate ideas that will be helpful for your peers, that will be helpful for your juniors, that will be helpful for all who are subordinate to you or who are working with you. It develops yourself. So when we talk about PhD, it gives us a mental exercise. So when you are getting a good research topic, you have say, found a good research topic, what has happened in the meantime, uska ek byproduct kya hai ki aapka mastishk jo hai wo develop hua hai, kyun, kyunki usne exercise kiya hai, socha hai, bahut sari cheeze padhi hain, to uske andar bahut sare ideas bhi aaye hain aur ye aapke khud ke development mein aur aapke learning mein bahut adhik sahayak hota hai. Or lastly, the research topic excites the imagination. It is in continuation, gives comfort and motivation, as well as helps to develop capability and skills. When you ultimately derive into a suitable research topic, so this not only makes your work easy, it also gives you a comfort, it also gives you a motivation, it clarifies your mind, it helps in developing yourself in the form of say the capabilities and skills. So these are in a nutshell role and features of a good topic, a topic that is suitable, a topic on which you can easily work, and a topic from which you can derive something that will be helpful for all. Next slide please, slide number 12. Yes sir. Slide number 12. Next slide, please. Yes, sir. Now, अब ये जो है, ये मेरा जो ये प्रेजेंटेशन है उसको मैं इस पूरे इस स्लाइड के द्वारा, स्लाइड नंबर 12 के द्वारा आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूंगा कि हम कैसे करके एक टॉपिक को सिलेक्ट करें। तो एक टॉपिक को सिलेक्ट करना क्या कैसे है, एक पिरामिड के नीचे से शुरू होकर ऊपर तक जाना है। So what we have to do is that you will see that I have made three sections of it. जो पहला सेक्शन है और दूसरा सेक्शन है वो लिटरेचर रिव्यू से आता है, और ये पहले और दूसरा सेक्शन जो आप देखेंगे, जो यहाँ पे मैंने डिस्क्राइब किया हुआ है, ये एक डायनामिक जोन है। इसमें आप मूविंग बैक एंड फोर्थ कि आप आगे पीछे जाते रहते हैं जब तक कि आप एक सुटेबल टॉपिक डिराइव नहीं कर लेते हैं। So whenever we have to derive a topic, we have to select a topic, we have to choose a topic, what we have to do is that, this is the most ideal thing, select a broad topic of interest and then narrow it down to a rational research topic. Why I am talking here rational? मैं यहाँ पर rational इसलिए बोल रहा हूँ जिससे कि ये आपकी जो सभी चीजें हैं उन सब चीजों को fulfill करे जो हमने पहले discuss किया हुआ है, वो आपके नॉलेज को भी बढ़ाए, आपके मस्तिष्क की उर्वरता को भी बढ़ाए, आपके स्किल को बढ़ाए, वो लोगों के काम आए, सोसाइटी के काम आए। तो इस प्रकार से आपका एक रैशनल रिसर्च टॉपिक वही होगा जो इन सब चीजों को एक खरा उतरेगा। तो सबसे पहले चीज मैंने क्या कहा आपसे, सिलेक्ट ए ब्रॉड टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट। नाउ दिस वर्ड इंटरेस्ट इज वेरी इंटरेस्टिंग टूडे। When number of students from say M.Pharm or PhD they come to me, and even for that matter B.Pharm final year
वांट टू डू डू अ प्रोजेक्ट वर्क और वो अपना एक टॉपिक लेकर आते हैं तो मैं उनसे पूछता हूँ कि आप इस चीज पे काम क्यों करना चाहते हैं। तो वो कहते हैं कि इसमें मेरा इंटरेस्ट है सर। और उसमें ज्यादातर लोगों का इंटरेस्ट किसके ऊपर रहता है? फार्मास्यूटिक्स के टॉपिक्स के ऊपर। सो एम आई राइट और रॉन्ग? जो जो यहाँ पे सुन रहे हैं मेरा, कम से कम इसका तो जवाब दीजिए आप लोग। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली सभी लोग चूज करते हैं। क्या बोलते हैं कि सर मेरा इंटरेस्ट है। तो उनके लिए मेरा कहना ये रहता है कि बेटा आज की तारीख में मुझे 30 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए इस फील्ड में, आज तक मैं ये नहीं जान पाया हूँ कि मेरा इंटरेस्ट क्या है। सो अकॉर्डिंग टू मी व्हाट इज इंटरेस्ट? इंटरेस्ट का हम इसको प्रेजेंट कर सकते हैं लाइक मैरी द पर्सन यू लव और लव द पर्सन यू मैरी। सो मेनी ऑफ द पीपल आर नॉट लकी इनफ और से दे आर लकी इनफ टू नॉट टू मैरी द पर्सन दे लव, क्योंकि पता नहीं बाद में उनको क्या मिलेगा। और देर आर नंबर ऑफ पीपल हु आर बाउंड टू लव द पर्सन हुम दे मैरी। तो इंटरेस्ट यही है कि आप जिंदगी भर नहीं समझ पाते हैं कि आपको एक्चुअली इंटरेस्ट क्या है ना। बिफोर मैरिज यू आर लविंग, ओके फाइन, यू आर इंटरेस्टेड इन नंबर ऑफ अदर थिंग्स, शी लुक्स गुड, द फिजिकल अपीयरेंस, फाइन। तो आपसे कोई पूछता है तो आप भाई आपको वो लड़की क्यों पसंद है या कोई लड़का क्यों पसंद है, भाई हैंडसम है, ब्यूटीफुल है, इतने शानदार बातें करता है, उसके पास ऐसी गाड़ी है, ऐसे कपड़े पहनता, फलाना दिखाना। तो आपका इंटरेस्ट जो है वो दूसरे चीजों पर रहता है। आफ्टर मैरिज योर इंटरेस्ट चेंजेस, नाउ दोस थिंग्स आर ऑफ नॉट इम्पोर्टेंस। यार वो मेरे साथ बात नहीं करता है, वो अपने काम में व्यस्त रहता है या वो अपने काम में व्यस्त रहती है, फलाना ढिकाना। तो देर आर नंबर ऑफ थिंग्स दैट कम्स इन योर लाइफ, सो दैट इज वॉट इज इंटरेस्ट। योर इंटरेस्ट इज नेवर स्टैटिक, योर इंटरेस्ट इज ऑलवेज डायनामिक। सो दैट इज वाई वेन सिलेक्शन ऑफ दिस टॉपिक वी विल गो टू अनदर स्लाइड, वी विल हैव टू डिस्कस अबाउट थिंग्स इज दैट कि why dynamism is important, why understanding dynamism is important. Because in these two portions you see that in one part of the say triangle or the pyramid we see literature review which tries to answers to your interest, which tries to evolve your interest, and the other part is a dynamic zone which keeps on changing until unless you go to selected topic. So here we'll be discussing about a few things that I have discussed about in the slide number 8. We always start with interest, okay fine, but then when you have found what your interest is, what you are interested in, you start with a research problem in that interest. And what are those research problems? And where do you get these research problems from? Literature review. तो यहाँ पे मैं जितनी भी चीजें बात करूंगा मैं बार बार नहीं बोलूंगा आपको कि एक तरफ लिटरेचर रिव्यू है और एक तरफ एक डायनामिक जोन है। तो आप रिसर्च प्रॉब्लम, रिसर्च प्रॉब्लम से रिसर्च क्वेश्चन, रिसर्च क्वेश्चन से हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस से एम, एम से ऑब्जेक्टिव और उसके बाद एक टॉपिक पे पहुंच रहे हैं। तो जब तक कि आप टॉपिक पे नहीं पहुंच रहे हैं आपका लिटरेचर रिव्यू चलता रहेगा और आपका ये आगे पीछे आना जाना चलता रहेगा, क्योंकि हर चीज को आप बार बार सोचोगे, उसको तौलोगे, देखोगे कि चीजें हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं, उसमें से मेरे को रिजल्ट क्या मिलेगा। तो ये एक ही चीज जो है, इसीलिए मैंने आपसे कहा था शुरू में कि बिफोर डिसाइडिंग ए टॉपिक यू हैव टू डू योर रिसर्च, दैट इज रिसर्च स्टार्ट्स बिफोर यू डिराइव ए टॉपिक, बिफोर यू सिलेक्ट अ टॉपिक, बिफोर यू चूज ए टॉपिक, बिफोर यू go to a good topic. Now what topic, which topic is good for you, on which you can work comfortably with confidence and you can derive the desired outcomes, that is a good topic. And how will you get it? Through passing these different steps which comes through literature review. Now once you start your literature review, you have to answer some of the questions. Who, what, where, when, and why? And what are these questions for? These questions are for that who has already worked on that topic, what was the outcome, and where was it utilized,
when and why is it important? So there are deficiencies, there are shortcomings, there are gap in knowledge, and these all things have to be found out by these questions. We have to keep on questioning ourselves. Suppose you have found the research topic. Here I am talking about once you have got an interest in a person. Fine. And now, hypothetically, you are a man and you have found interest in a woman. So now you have to justify yourself. Because people will ask you, bhai, tune us ladki mein kya dekha? So aapko dekhna padega na ki bhai uski kya uski khasiyat hai. So similarly, aapko ek research topic, ek research problem wagera ki taraf aap dekh rahe hain, to aap kya dekhoge? कि जो आपका टॉपिक है या जो आपका रिसर्च प्रॉब्लम है उसमें क्या क्या डेफिशिएंसीज हैं, उसमें क्या क्या शॉर्टकमिंग्स हैं, उसमें क्या क्या गैप है, और उन सब चीजों को कैसे करके हम फुलफिल कर सकते हैं। कभी भी ये जरूरी नहीं है कि आप अपना काम शुरू करना चाहो और जब आप सिनॉप्सिस अपना प्रेजेंट करते हो तो आपसे जो एग्जामिनर है वो ये पूछता है कि आपने ये टॉपिक क्यों सेलेक्ट किया, तो आपका कहना क्या रहता है कि सर इस पे किसी ने काम नहीं किया था। ठीक है, और जब आप बड़े विद्वान बन के ये चीज कहते हैं कि उस पे किसी ने काम नहीं किया है, ये एक नया टॉपिक है इसलिए मैं काम करना चाहता हूं या चाहती हूं, तो मैं आपका ध्यान उस ओर आकर्षित करना चाहूंगा कि जहां पे मैंने शुरू किया था कि देयर इज नथिंग न्यू अंडर द सन। आप बहुत बड़ा तीर मारने नहीं जा रहे हैं, आप एक एग्जाम पास करने जा रहे हो। और खास करके जब कोई बी फार्म का विद्यार्थी या कोई एम फार्म फाइनल ईयर का विद्यार्थी ये चीज बोलता है तो बहुत हंसी आती है, क्योंकि बी फार्म के विद्यार्थी को कितना समय मिलता है? मात्र 3 माह। एक एम फार्म के विद्यार्थी को लगभग साल भर, और उसमें वो एक नया काम जब लेकर आता है और वो अपने एग्जामिनर को बोलता है कि इस पे किसी ने काम नहीं किया था, तो उसकी मूर्खता दर्शाती है। जिस पे किसी ने काम नहीं किया था उस पे वो स्टूडेंट या वो स्कॉलर बी फार्म के और एम फार्म के सीमित समय में क्या कर लेगा और किस प्रकार का काम कर लेगा। तो यहाँ पे मैं सिलेक्शन टॉपिक के लिए हमारे बी फार्म फाइनल ईयर के और एम फार्म फाइनल ईयर के स्टूडेंट लोगों को ये कहना चाहूंगा कि वो इस चीज पे प्रचुर मात्रा में ध्यान दें कि जो काम ऑलरेडी हो चुका है, तो आप अपना रिसर्च प्रॉब्लम ऐसा सिलेक्ट करें कि जिसपे ऑलरेडी काम हो चुका है, और अब आप क्या कोशिश करिए कि उसके अंदर आप डेफिशिएंसी ढूंढिए, क्या काम होने के बावजूद भी क्या चीज के बारे में हमको पता नहीं चला है, उसमें शॉर्टकमिंग्स क्या क्या हैं और उसके नॉलेज में क्या क्या गैप है जिनको हम पूरा कर सकते हैं अपने सीमित समय में। तो ये मेरा सबसे पहली सलाह है उनके लिए, for the students of B-Pharm final year and for the students of M-Pharm final year, before deriving to a topic, before selection of a topic, you should start with loving the person you marry, that is you take your interest to that particular topic, to that particular subject on which the work has been done, and now after marriage like you try to find out कि इसमें क्या क्या अच्छाइयाँ हैं जिसकी वजह से मैं इसको प्यार करूं, उसी प्रकार से आप एक रिसर्च प्रॉब्लम को लीजिए, उसको ढूंढना शुरू करिए कि इसमें क्या क्या काम नहीं हुआ है जिसमें मैं काम कर सकूं और एक रेस्पेक्टेबल आउटकम पे आ सकूं। तो दिस इज द फर्स्ट पार्ट, एंड वेयर डू यू गेट इट फ्रॉम? लिटरेचर रिव्यू। यहाँ पे जितनी भी चीजें आपको मिल रही हैं सब किससे मिलेंगी? आपको लिटरेचर रिव्यू से। अब दूसरा क्वेश्चन आता है आपका रिसर्च क्वेश्चन, वॉट इज दिस रिसर्च क्वेश्चन एंड वाई इज दिस रिसर्च क्वेश्चन फॉर? दिस रिसर्च क्वेश्चन एक्चुअली गिव्स यू ए रिसर्च डिजाइन, एंड वॉट इज द एम ऑफ इट? द एम ऑफ द रिसर्च क्वेश्चन, दैट इज यू हैव फिक्स्ड योर इंटरेस्ट ऑन ए पर्टिकुलर टॉपिक, यू हैव गिवन द आंसर्स टू फाइंड आउट द डेफिशिएंसी, शॉर्टकमिंग, गैप इन नॉलेज, and now we will move towards the research question, that is the research design. So now you will find out that aapne jo bhi cheez abhi tak ke dhoonda hai through literature review, ab wo feasible hai ki nahi, wo aapko clearly understandable hai ki nahi, wo koi kisi prakar se significant hai ya nahi, uska koi importance hai ya nahi hai,
या केवल आपके काम करने के लिए आप कर रहे हैं। अब वो एथिकल है कि नहीं है, ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट भी है। एथिकल इन द सेंस, आपने जो काम चूज किया है वो कहीं से आपने चोरी तो नहीं किया है, आपने किसी दूसरे के काम को डिप तो कॉपी तो नहीं कर रहे हैं, और भी बहुत सारे एथिकल चीजें आती हैं जहाँ पे एनिमल एक्टिविटी होनी है या किसी अलग प्रकार की एक्टिविटी होनी है कि वो टोटली एथिकल हो। अब वो आपके पर्सनल इंटरेस्ट को फुलफिल कर रहा है या नहीं, अब उसमें आपको कितना एक्सपीरियंस है, क्योंकि आपका जो बी फार्म फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट है या एम फार्म फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट है या फॉर दैट मैटर पीएचडी है, दैट इज एन एक्सटेंशन ऑफ द नॉलेज दैट यू ऑलरेडी हैव। कि आपने बी फार्म के जैसे फाइनल ईयर में है तो आप 3 साल 3.5 साल की पढ़ाई कर चुके हैं, उस दौरान आपने कुछ नॉलेज गेन किया है, तो आपको उसमें किन किन चीजों में आपको इंटरेस्ट है, उसमें एक्सपर्टाइज है, इसके प्रति आप पैशनेट हो, वो चीजें अगर आपके अंदर हैं तो उसी से आप अपना रिसर्च डिजाइन फॉर्मुलेट कर सकते हैं। सेम थिंग इज इन द केस ऑफ एमफॉर्म फाइनल ईयर स्टूडेंट, दैट इज योर लेवल ऑफ नॉलेज कीप्स ऑन इंक्रीजिंग एंड दैट कीप्स ऑन इंक्रीजिंग योर एक्सपीरियंसेस, योर वैल्यूज, योर पैशन टूवर्ड्स अ पर्टिकुलर टॉपिक ऑफ योर इंटरेस्ट, एंड देन यू गो फॉर डिजाइनिंग योर रिसर्च। इट शुड सेटिस्फाई साइंटिफिक क्यूरियोसिटी। Now, what your research question is capable of doing, it is capable of answering these questions, that is whether it is feasible or not, whether it is clear to you or not, whether it is important, that is significant or not, whether it is ethical or not, whether it is of your personal interest or not, you have experience, then the values, its passions, it satisfies scientific curiosity. And importantly, whether a previous work has been done on it or not done on it, that is lack of it. So why we are discussing these research questions? We are discussing these research questions simply to derive to a research design. Research design is actually application of your research problem, where we have to, or we get the answer to number of practical things, that is here we are realistic, not idealistic, because before starting for research, before starting for your topic, I have talked about select a broad topic of interest, now narrow it down to rational research topic. At this point of time, number of people are highly idealistic. And how idealistic they are, I would like to give you an example, a quote, an example. जब हम लोग पढ़ते थे, और in fact, जब हमने बी फार्म का प्रोजेक्ट, हमारे उस समय नहीं होता था, परंतु एम फार्म का प्रोजेक्ट होता था, तो बहुत सारे लोगों की बड़ी मंशा रहती थी कि एम फार्म में या पीएचडी में, कि भाई हम कैंसर की दवा ढूंढेंगे, that is idealistic. आप चाहे किसी भी चीज में आप एम फार्म किया हो, आपने प्रेग्नेंसी में किया हो, फार्माकोलॉजी में किया हो, फार्मास्यूटिक्स में किया हो, या फॉर दैट मैटर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में किया हो, आप बड़े आइडियलिस्टिक हुआ करते थे कि भाई मैं इसकी दवा ढूंढूंगा, कैंसर की दवा ढूंढूंगा। वो आप आज की तारीख में कहां पे बैठे हुए, इंदौर में, जहां पे सब के सब COVID-19 से पीड़ित हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट लोगों का आइडियलिज्म क्या बोलेगा कि भाई मैं अब इस कोरोना के वायरस की दवाई ढूंढूंगा, दैट इज आइडियलिज्म, दैट इज नॉट रियलिज्म। तो आपका ये जो रिसर्च क्वेश्चन जो है, ये रिसर्च क्वेश्चन जो आपको आंसर देता है, वो आपको क्या बनाता है, आपको आइडियलिस्टिक से किस तरफ लेकर जाता है, रियलिस्टिक की ओर। कि भाई आपने बात तो कर ली, आप एक फलाना कॉलेज में काम करते हैं, वहां पे आपको टेस्टी वर्क बीकर भी नहीं मिलेगा, तो तुम खाक रिसर्च करोगे, वन थिंग। सेकेंड थिंग, वहां पे आपके पास कोई सुपरवाइजर नहीं है जिसको इसकी जानकारी है, आप क्या खाक काम करेंगे, वहां पे आपका लेबोरेटरी ऐसा नहीं है, वहां पर आपको टेक्निकल हेल्प अवेलेबल नहीं है, वहां पर मेथोडोलॉजी डिस्क्राइब नहीं है, वहां पर एनालिसिस नहीं है, तो आप कैसे करके काम करेंगे। तो यहाँ पे रिसर्च क्वेश्चन की अहमियत क्या है, रिसर्च क्वेश्चन की अहमियत ये है कि वो आपको आइडियलिस्टिक से रियलिस्टिक की ओर लेकर जाता है। वो आपको बताता है कि इन रिसर्च क्वेश्चन को जब आप आंसर करते रहते हैं, तो आपको क्या बताता है कि हमारा काम फीसिबल है या नहीं, उसमें हमको क्लियरिटी है या नहीं, उसका कोई इंपॉर्टेंस है कि नहीं। ठीक है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई आप COVID-19 की दवाई ढूंढने जाइए, उसका इंपॉर्टेंस नहीं है या जो भी है, परंतु एट प्रेजेंट, एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट, आर यू
able to do it in your particular situation and surrounding, whether your work is ethical or not. Now, whether do you have interest or not? हो सकता है कि आपको उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं हो, आपने कभी सोचा भी नहीं था कि आपको बी फार्म के दौरान या एम फार्म के दौरान या पीएचडी के पहले कि भाई मैं एंटीवायरल ड्रग के ऊपर काम करूंगा, आपका वो पर्सनल इंटरेस्ट अचानक से पैदा हो गया है ना. इट इज लाइक से क्रश कि आपको कोई खूबसूरत लड़की दिखती है और आपको लगती है कि अरे वाह मैं तो इससे प्यार कर रहा हूँ या इससे प्यार करना चाहता हूँ. दैट इज अ क्रश. यू डू नॉट नो अबाउट इट, सो यू डू नॉट हैव पर्सनल इंटरेस्ट अबाउट इट, बट सडनली यू गेट अ क्रश फॉर अ टॉपिक कि मैं इस पे काम करूंगा. क्यों? क्योंकि ये आज बहुत इंपॉर्टेंट है. उसमें आपको एक्सपीरियंस है या नहीं है आपको नहीं मालूम, उसके प्रति आप पैशनेट पहले से थे या थे नहीं मालूम, ये आपके साइंटिफिक क्यूरियोसिटी को शांत करती है या नहीं करती है आपको नहीं मालूम, उसके लिए फाइनेंस अवेलेबल है कि नहीं, उसके लिए लिटरेचर अवेलेबल कि नहीं, वो आपके स्टडी के ऊपर फोकस हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है, उसके लिए मेथोडोलॉजी डेवलप्ड है कि नहीं, उसके लिए आपके पास कितना टाइम अवेलेबल है, और आपको इन सब चीज़ों के लिए गाइड करने के लिए कोई है या नहीं. क्योंकि आपको इसमें एनालिसिस भी करनी है, रिपोर्टिंग भी करनी है, एक्सपेरिमेंटेशन भी करना है. तो ये जो पोर्शन है जो मैंने आपको बताया, रिसर्च क्वेश्चन दैट गिव्स यू अ रिसर्च डिजाइन, इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट इन सिलेक्शन ऑफ ए टॉपिक. I have taken lots of time with it. Now I will move towards hypothesis. Now, what is hypothesis? When you have gone through your interest, your research problem, your research question, now what do? You derive a hypothesis. In simple words, hypothesis translates a research problem into a clear explanation or prediction of the expected result. कि जब आपने इतनी स्टडी कर ली है तो आपके दिमाग में एक छोटी सी क्लियरिटी आ जाती है कि मैं जो ये काम करूंगा उससे मुझे ऐसा ऐसा रिजल्ट मिलेगा या मिलने की संभावना है. और वो संभावना आप कब व्यक्त कर पाते हैं? When you have already satisfied yourself in three things, that is you have gone through your interest, you have gone through the research problems, you have gone through the research questions, then you derive a hypothesis. Now, why I am talking about these things? Because these things are the stepping stones to derive a topic, to choose a topic, to select a topic, to finalize a topic. Now, once this hypothesis has been prepared, then you go towards your aims. And what is that aim? Is that once the hypothesis has been derived, you know what your hypothesis is, what is the expected result, then you can formulate an aim. That formulating the aim is the second last step towards deriving a topic. From there you derive a topic. It reflects the aspirations and outlook of topic. When you know that what is your end result, what is your expected end result, then you can derive the aim. And from aim you go towards the objectives. Now what are these objectives? It emphasizes how aims are to be accomplished. You have a hypothesis, I want to prepare a say nano emulsion, and that nano emulsion will have say suppose a particular outcome. So now you know that what you are working on, nano emulsion, and what is that particular outcome? That particular outcome is say suppose say increased permeability, increased activity. Okay, so now you have derived two key topics. What are they? Nano emulsions and increased bioavailability. These are the two things that you have derived from your hypothesis. So you formulate an aim, and what is your aim? Is that you want to prepare nano emulsion of a certain drug that will be for the purpose of increasing the say permeation. And what is your objective? Your objective is that you will now make certain steps, certain points, certain parameters through which you want to achieve your aim. So I think I am very much clear now, because you just cannot go from one step to the another step just as it is. Why? Because as I have already shown you that this is a dynamic zone. This is a moving back and forth. Even after say formulating a hypothesis, you will have to go to change, because when you have found an hypothesis and you again go for literature review, you will find that your hypothesis is wrong, or it is not achievable, or it is not workable. So what you will have to do, you will have to refine, retune your hypothesis, and then
you will see that whether it is achievable or not, and then you will go for your aim. When you formulate an aim, what happens? You just go, do not go to objective. You have found an aim. Now, that aim is reflecting your aspirations and outlook of the topic. But then again, the literature review says that it is not correct, it is not achievable, it is not rational. So what you will have to do? You will have to again refine it. Because the hypothesis has been refined. Now, after that, you have to refine your aims. When hypothesis converts into the aim, as your aim has been refined, then go for your objective. But in the literature review, keep on happening. There will be continuous moving back and forth because it is a dynamic zone. So you start with something, you end with something else, and what you will find is that you started with an interest in a particular say, girl who was studying in your class, and ultimately, when you reach to your topic and before reaching to topic, you fall in love with another person and your topic becomes entirely different. So your interest may not always successfully be translated into the topic, because your interest changes, your interest modifies, your interest has to be refined, and after answering the research problem, the research question, the hypothesis, the aims and objectives, you derive into a topic. Always remember, whenever you are going to derive a topic, what you will start with? Selecting a broad topic of interest, narrow it down to rational research topic. So I hope this slide was understandable to all of you. Now can we move forward, please? Yes sir. 13. Slide number 13. Yes sir. Now, so in the pyramid, you saw that aim and objectives, we are very near to the topic. So I will just, I will not discuss it in very detail. I will just read out what should be the characteristics of your aim and objectives. Your aims and objectives should be concise and brief. They should be interrelated. It should be realistic. And it should provide with indicators of how one intends to approach the literature, assess your chosen subject, develop a sampling frame and strategy, or whatever it is you are experimenting. Develop a strategy and design to data collection and analysis, and deal with ethical and practical problems in research. So these things should be kept in your mind. Here I won't be discussing it in very detail, because our important thing is to select a topic. But however, when you derive into a topic, your aims and objectives should be very clear. Until it is not just a suitable or right topic. So, aims and objectives should not be very broad. Because we start a very broad subject, we have started with a very broad interest. And now we have listened to a concise and brief, a narrowed down topic, a narrowed down subject, a narrowed down interest, which will give you an outcome. And hence, aims and objectives should be narrowed down from Yes, sir. Slide number 14. Yes, sir. Yes, sir. It is installing, sir. I'm waiting, sir. How are you, sir? I'm fine, sir. Sir, I'm listening so dedicated that I can't explain. What a marvelous, what a genius, what a self-confidently or self-experience speech is here. Really, but all 100 listeners are paying this salute to you, sir. Slide number 14, please. Yes, yes. Slide number 14. Okay. 14. Yes.
clarifying the research topic. Now I will start to conclude now the whole of my presentation. अभी मैंने बहुत सारी बड़ी बड़ी बातें कर ली आप लोगों के साथ, परंतु जो मुद्दे की बात है आप इसमें देखेंगे कि क्लैरिफाई हम कर रहे हैं रिसर्च टॉपिक को. हम एक बड़ा ग्रैंड थ्योरी, देन देयर आर नंबर ऑफ थ्योरीज वी स्टार्ट विद, पर यहाँ पर आप दो चीजें देखिए, बहुत ही अल्टीमेट पावर ऑफ द यूनिवर्स इंपॉर्टेंट थिंग है. इंक्रीजिंग कैपेसिटी टू चेंज द वे टू थिंक अबाउट द वर्ल्ड और द यूनिवर्स और आवर टॉपिक, व्हाट एवर इट इज आवर सब्जेक्ट. तो हम क्या शुरू करते हैं, हम जैसे जैसे अपने टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए बढ़ते हैं, हमको दो चीजें होती हैं जो मेरे को हमेशा ऊपर नीचे खींचती है. आप इसमें देखिए कि एक जो आपका एरो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है, वो आपको बड़े ग्रैंड थ्योरी की तरफ लेकर जा रहा है. एक एरो जो है वो नीचे की तरफ लेकर आ रहा है, वो आपको सब्सटेंटिव थ्योरीज की तरफ लेकर जा रहा है. एक एरो जो है उसने आपने क्या भावना भर देती है कि आप बहुत खूबसूरत है, जो भावना है आप बहुत महान है. क्यों? क्योंकि आपकी कैपेसिटी बढ़ गई है कि आपको अब मालूम है कि इस चीज के बारे में पूरे दुनिया में क्या क्या चीजें हैं. परंतु फिर जब आप वहां पे जाते हैं कि चलो भाई मैं अब इसके बारे में थोड़ा सा रियलिस्टिकली सोचता हूँ, तो इट ऑल्सो इंक्रीजेस रेस्ट्रिक्शन इन टर्म्स ऑफ जनरल एप्लीकेबिलिटी. उसके साथ रेस्ट्रिक्शन क्या क्या है, आपके पास उतने पैसे हैं कि नहीं है, आपका सुपरवाइजर उस लायक है या नहीं है, आपके पास वैसे लैब है या नहीं है, उस पर्टिकुलर काम का कोई एप्लीकेशन है या नहीं है, वो किसी के काम आएगा या नहीं आएगा. तो यही है एक आपका रिसर्च टॉपिक को सिलेक्ट करने का क्राइटेरिया, कि आप पहले अपना नॉलेज बढ़ाते हैं. नॉलेज बढ़ा के क्या होता है, एक नार्सिसिज्म की जो भावना आती है, यू नो व्हाट इज नार्सिसिज्म. नार्सिसिज्म क्या होता है, एक पुरानी ग्रीक स्टोरी, माइथोलॉजिकल स्टोरी है. एक नार्सिसिस्ट नाम का जो व्यक्ति है वो एक छाया देखता है पानी में अपनी, और वो उसी से प्यार करने लगता है. मतलब वो अपने आप से प्यार करने लगता है कि मैं कितना खूबसूरत हूँ, ठीक है ना. तो वही चीज होती है जब हम पढ़ते हैं, हम लाइब्रेरी से निकलते हैं तो हम अपने आप से बड़े आत्मविभोर हो जाते हैं. कितनी बात मालूम है, ये मालूम नहीं है, मैं फलाने चीज पे काम करूंगा, अब ये तो मेरे से इजीली हो जाएगा, मुझे सब चीजें मालूम है, ठीक है. अब दूसरे दिन आप पहुंचे अपने लैब में, देखा कि आपके पास लैब टेक्नीशियन नहीं है, आपके पास इक्विपमेंट नहीं है, और तो और आपके पास छोटे छोटे केमिकल्स और नहीं है, टेस्ट ट्यूब नहीं है, और बीकर नहीं है. आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि मैं फलाना ढिकाना, तो आपकी सारी नार्सिसिज्म जो है वो तुरंत समाप्त हो जाती है. तो यहाँ पे जो चीज मैं हाईलाइट करना चाह रहा हूँ कि आत्मविभोर मत होइए. आप कभी भी अपने रियलिज्म को मत भूलिए कि भाई आपके पास जो अवेलेबल है आपको उसी से काम करना है, ठीक है ना. मतलब आपको हर दूसरी लड़की के साथ प्यार नहीं करना है, आपको एक ही व्यक्ति के ऊपर अपनी ध्यान केंद्रित करना है, और उससे जो काम हो सकता है उसी चीज पे आप अपना काम शुरू करिएगा. तो टॉपिक कुछ महान होने की जरूरत नहीं है, इस चीज के बारे में मैं आपको आगे के स्लाइड में भी बताऊंगा. तो ये एक क्रक्स है, एक छोटी सी चीज है जो का आपको हमेशा ख्याल रखना है, चाहे वो बी फार्म फाइनल का स्टूडेंट हो, चाहे वो एम फार्म फाइनल का स्टूडेंट हो, चाहे वो आपका पीएचडी का रिसर्च स्कॉलर हो, कि आपकी कैपेबिलिटी बढ़ती है, आपका नॉलेज बढ़ता है, आपके स्किल बढ़ते हैं, सब अच्छी बात है. परंतु इन सब चीजों का काम कब है, इन सब चीजों का उपयोग कब है, कि वो इन रेस्ट्रिक्शंस के होते हुए भी काम कर सके, इन रेस्ट्रिक्शंस को ओवरकम कर सके. कि अगर आप अपने रेस्ट्रिक्शंस को ओवरकम नहीं करेंगे तो आपका टॉपिक कोई काम का नहीं है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. यस सर. Now we are talking about effective research topic. अब इस सब चीजों के बारे में बहुत बार बोल दिया हूँ और मैंने काफी समय भी ले लिया, इसलिए इसके ऊपर मैं ज्यादा आप लोगों को नहीं समय लूंगा. तो सबसे पहली बात जो मैं यहाँ बोलना चाह रहा हूँ कि develop a doable topic. Doable topic मतलब जो आप कर सकते हैं. तो एक रिसर्च इफेक्टिव रिसर्च टॉपिक क्या है जिसपे काम हो सकता है, इसके साथ आप टेस्ट कर सकते हैं, इसके लिए पैसा अवेलेबल है, इसके लिए समय अवेलेबल है, इसके लिए रिसोर्सेज अवेलेबल है. अगर ये सब चीजें अवेलेबल नहीं है तो वो टॉपिक पे काम डूएबल नहीं है. दूसरी बात,
उसके बाद में आपको सारी जानकारी मैं नहीं होगा, सारी जानकारी होना असंभव है, पूर्णतः असंभव है। उसके बारे में आपको इतनी जानकारी हो कि जिससे कि आप काम को सुचारू रूप से कर सके। तो मैंने यहाँ पे रीड एवरीथिंग लिखा हुआ है, तो इस एवरीथिंग वर्ड को मैं यहाँ से हटाना चाहूंगा और आप लोगों को ये समझाना चाहूंगा कि रीड एज मच एज पॉसिबल, बिकॉज एवरीथिंग इज इम्पॉसिबल। आप किसी एक चीज के बारे में सब कुछ जानते हैं ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि आपके पास उतनी सारी चीजें कभी भी अवेलेबल नहीं होंगी, उतने सारा लिटरेचर आपके पास अवेलेबल नहीं होगा। तो जितना लिटरेचर अवेलेबल है वो आप पूरा पढ़िए, जितना लिटरेचर अवेलेबल है वो आप पूरा पढ़िए। आप पूरा लिटरेचर नहीं पढ़िए क्योंकि आप नहीं पढ़ पाएंगे, वो अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पर ये जो सेंटेंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं आप सभी लोगों को कहना चाहूंगा, फाइंड अ थियोरेटिकल बेसिस टू सपोर्ट योर टॉपिक। नाउ व्हाट डू यू आई वांट टू हाईलाइट हियर, आई वांट टू हाईलाइट हियर इज दैट डू नॉट फॉरगेट योर रेफरेंस बुक्स एंड टेक्स्ट बुक्स। आप अपने रेफरेंस बुक को और टेक्स्ट बुक को मत भूलिए। आप सीधा सीधा क्या करते हैं आज की तारीख में, हर व्यक्ति सीधा जाके कंप्यूटर खोलेगा, गूगल करेगा, चिकन ऑफ में कीवर्ड डालेगा और ढूंढेगा। परंतु उसको ये नहीं मालूम कि जो 10,000 पेजेस जो उसके ओपन हो रहे हैं या 1,00,000 पेजेस ओपन हो रहे हैं विद इन सेकेंड्स में, उसमें से उसको कौन सी ज्ञान की बातें लेनी है और कौन सी ज्ञान की बातें नहीं लेनी। वहां पे आपके पास दो चीजें रहती हैं, वन इज इंफॉर्मेशन एंड वन इज नॉलेज। एंड इफ यू डू नॉट हैव एक्सपीरियंस इनफ यू कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन। यू टेक इंफॉर्मेशन फॉर नॉलेज एंड व्हेन यू टेक एन इंफॉर्मेशन फॉर नॉलेज यू फेल इन योर स्टडीज। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू स्टार्ट योर स्टडीज, यू स्टार्ट योर इनिशियल सर्वे विद योर टेक्स्ट बुक्स, because they are authentic, with your reference books they are authentic. When you are very much versed about your topic and the interest and the subject, then you go to the internet where you have learned now to distinguish between the information and knowledge, and what knowledge has to be kept and what knowledge has not to be kept, what has to be discarded because that information is not important for you. So this is very important thing for an effective research topic. Then make sure the topic holds your interest, that I've already talked about that, because you have to work on it for a certain period of time. It is very important for the PhD research scholars where you have to work for at least 2 to 3 years or 4 years, because completing your work is not important. Very important also is that after completion of your work, you have to assimilate your work, you have to create a thesis, you have to write down a thesis, you have to write down research paper, you have to find out that whether it is patentable or not. So, in such things, ke baare mein sochna bahut zaruri hai aap logon ko. To aapko kab kar paoge, agar aapka topic jo hai aapke liye interest bana rahe kaafi dino tak, ke liye hamesha ke liye. It should be capable of offering something new to the field. I am not talking something new, you already main pehle baat chuka hu. You can't change the world with one thesis. ये कि सोशल मीडिया, यहाँ पर मैं फिर से आपको दूसरे या तीसरे स्लाइड की तरफ आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस विश्व में, इस सूर्य के नीचे सब चीजें उपलब्ध हैं, आप कोई नया काम नहीं कर रहे हैं। सिमिलरली आपने जो थीसिस अपना बनाया है वो पूरे विश्व में हल्का नहीं मचा देगा, वो पूरे विश्व को बदल नहीं देगा। वो कभी कभार ही होता है, कहानियों में होता है, ठीक है ना, कि अचानक से कोई चीज आपने डिस्कवर कर लिया, तो दैट इज डिफरेंट, बिकॉज डिस्कवरीज डू नॉट स्टार्ट विद एन इंटेंडेड वर्क, दे हैपन एक्सीडेंटली। चाहे वो आपका वायरस हो, चाहे बैक्टीरिया हो, ये सब चीजें कहाँ से आपने ढूंढी है, एक्सीडेंटली। जो आपने पेनिसिलिन ढूंढा है वो एक्सीडेंटली, आप पेनिसिलिन ढूंढने के उद्देश्य से नहीं शुरू किए थे काम, काम कुछ और कर रहे थे, आपको पेनिसिलिन मिल गया, ठीक है ना। तो आपका जो थीसिस जो है वो पूरे विश्व को बदलकर रखने वाला नहीं, परंतु उसमें इतना मटेरियल होना चाहिए, इतना मैटर होना चाहिए दैट इट शुड ऐड द बॉडी ऑफ नॉलेज। बिल्कुल ही फालतू भी नहीं होना चाहिए, और बिल्कुल ही आपका एटीट्यूड ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई मेरा थीसिस जो है वो अंतिम अक्षर है, वो अंतिम अक्षर नहीं है।
कि उसके बाद और कुछ नहीं आ सकता, ऐसा नहीं है। सो वो जो आपका नार्सिसम जो है वो आपको अपने को दबा के रखना है कि आपने बहुत महान काम किया है, इस चीज को आपको हमेशा नहीं सोचना है। आपको क्या सोचना है, भाई मेरा थीसिस जो है वो रेस्पेक्टेबल इनफ है, इट इज एडिंग टू द बॉडी ऑफ द नॉलेज एंड मे बी दिस नॉलेज मे हेल्प समवन एल्स टू डिस्कवर समथिंग। ओके, सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड नॉट होल्ड डाउन योर इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज कि भाई इस चीज को मैं अभी नहीं लिखूंगा, शायद हो सकता है इससे दूसरे का फायदा हो जाए। नो, योर थीसिस शुड ट्राई, यू शुड राइट अ थीसिस ऑन ए पर्टिकुलर टॉपिक, इतना शुद्ध होना चाहिए आपके भावनाओं से कि वो लोगों को ज्यादा से ज्यादा ज्ञान दे सके। आपका टॉपिक जो है वो फ्लेक्सिबल भी होना चाहिए, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि कई बार क्या होता है कि आपको थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ता है। तो आखिर की जो दो चीजें हैं, इट शुड अलाउ फ्लेक्सिबिलिटी एंड इट शुड अलाउ एडजस्टमेंट, दोनों चीजों में डिफरेंस है, ठीक है ना। तो इट शुड बी फ्लेक्सिबल इनफ, कहीं पर अगर आपको लगता है कि भाई जो आपका टॉपिक ही फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ऐसा नहीं है, उस टॉपिक में फ्लेक्सिबिलिटी निहित होनी चाहिए, उस टॉपिक में फ्लेक्सिबिलिटी निहित होनी चाहिए। इस चीज को मैं बाद में और आपको समझाऊंगा जब मैं टॉपिक और टाइटल के बारे में बातचीत करूंगा। तो आपका जो टॉपिक है दैट रिजल्ट्स इनटू अ टाइटल एंड दैट टाइटल शुड बी फ्लेक्सिबल इनफ, दैट टाइटल शुड अलाउ यू द कैपेबिलिटी ऑफ मेकिंग फाइनर एडजस्टमेंट्स। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस सर, दैट इज स्लाइड नंबर 16। स्लाइड नंबर 16 प्लीज। यस सर, 16 नंबर का नहीं आया भाई, 16 नंबर। यस सर, बेटा 16 नंबर स्लाइड पे। यस सर, 10 सेकंड। चले भाई काम करिए, स्लाइड नंबर 17 पे चले जाइए, 16 नंबर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। गो टू स्लाइड नंबर 17। हो गया सर, 17 कर दूं सर? हाँ 17 कर दीजिए। यस सर, थैंक यू जी सर। हाँ 17, बिकॉज स्लाइड नंबर 16 जो था वो केवल एक टाइटल बता रहा है कि मतलब व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन रिसर्च टॉपिक एंड रिसर्च टाइटल। Now I am summarizing. Now what is a research topic? A research topic is a subject or issue that a researcher is interested in, that we have already talked about. Choosing a topic is an ongoing process. ये process जो है मैंने already बात कर लिया है कि ये dynamic है, मैं केवल summarize कर रहा हूँ अभी। The ability to develop a good research topic is an important skill that we have talked about. We are just summarizing here because if someone has not gone through the previous slides, they can find out the syllabus and the summary here. Now, the selection of a research topic, a guide or a supervisor may assign a specific topic or give some guidelines for making a selection, but at times the student or the candidate is required to select their own topic of interest. So there are the two ways that I have already talked about, that either you will be given a woman that go and marry her, or you will have a woman whom you will go and marry. So you marry a woman whom you love, or you love a woman whom you marry. So both things are possible. But however, the ultimate aim is to make your life happy. The ultimate aim is to find a topic which is suitable enough, which is rational, so that you can achieve your aim. So कभी भी आपको lament नहीं करना है कि भाई ये फलाना जो topic है या ये फलाना रिसर्च आइडिया है मेरे गाइड ने दिया था इसलिए मेरे से नहीं बन रहा है। आपने उसको ले लिया है, एक्सेप्ट कर लिया है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि अगर आपको वो पसंद नहीं है तो फर्स्ट सेंटेंस आप वहां पे बोल दीजिए कि साहब मैं इस पर काम नहीं कर सकता हूँ। एज सिंपल एज दैट। आप यहाँ पे जितना ईमानदारी दिखा सकते हैं उतनी ईमानदारी दिखाई, क्योंकि अगर आपने वहां पर ईमानदारी नहीं दिखाई, वहां पर आपने सच नहीं बोला, तो अल्टीमेटली जब अगर आप सफर हो रहे हैं कि आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है, आपका उसके लिए एप्टीट्यूड नहीं है, तो यू विल फेल। दिस हैज हैपेंड विद मी, आई एम गिविंग यू एन एग्जांपल।
I did my MPharm on tissue culture. Fine. So my interest was in tissue culture. Very good. I did that particular research work in the year 1988. 89, I was awarded MPharm. Then I went for my job. I did not think about PhD, but by say blessings of God and well wishers, like said Dr. D.P. Chatterjee, in the year 2004, that is after 89, in the year 2004, I enrolled myself for PhD. And when I asked my guide that what should be my topic, he simply told me work on phytochemistry and pharmacology. Go for extraction. अब आप ये सोच लीजिए कि मैंने 1989 में टिश्यू कल्चर पे काम किया था, मुझे एक्सट्रैक्शन के बारे में कुछ नहीं मालूम था, सॉक्सलेट एपरेटस के बारे में कुछ नहीं मालूम था, कितना एक्सट्रैक्ट मेरे को चाहिए कुछ नहीं मालूम था, तो वो मैंने कर लिया और इसके वजह से जो काम मेरा एक डेढ़ साल में समाप्त कर सकता था मैं, मुझे करीब चार साल लग गए पीएचडी के। तो यहाँ पे इस चीज को क्यों, क्योंकि मैं एडजस्ट नहीं कर पाया, क्योंकि मैं पहली बार में ये नहीं बोल पाया कि साहब ये काम मुझे नहीं आता है, मुझे कोई ऐसा काम दीजिए कि जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ जिसके बारे में मुझे जानकारी है। तो ये मैं अपने बी फार्म के स्टूडेंट, एम फार्म के स्टूडेंट, रिसर्च स्कॉलर ऑफ पीएचडी सब के लिए बोलना चाहूंगा कि मेरे उस लाइन को हमेशा याद रखिए जब आपके इंटरेस्ट की बात आती है कि मैरी द वुमन यू लव या मैरी द पर्सन यू लव और लव द पर्सन यू मैरी। वहां पे आपका इंटरेस्ट, आपका फलाना, आपका ढिकाना काम नहीं आने वाला है। सेम थिंग हैपेंस विद योर रिसर्च टॉपिक। वंस इट हैज बीन डिसाइडेड यू कैन नॉट ड्रॉप इट, यू कैन नॉट लीव इट, यू जस्ट नॉट कैन नॉट गो फॉर अ डिवोर्स व्हेन यू आर डूइंग अ पीएचडी ऑफ योर रिसर्च टॉपिक। उमावती माता की कहानी सुनाई, एम आई क्लियर? लाल कपड़ों में व्हाट यू हैव टू डू इज दैट योर रिसर्च टॉपिक शुड बी फाइनल बिफोर यू स्टार्ट योर वर्क। That is what is your research topic. Next slide, please. Slide number 18. Yes, sir. Slide number 18. Yes, sir. आपकी आवाज आ रही है? हाँ, तो चलिए अब ये यहाँ पे क्या है, मैं इतना छोटा सा आपको स्लाइड बता रहा हूँ जिसमें आपको मैं इसके बाद रिलेशन भी समझाऊंगा बिटवीन रिसर्च टॉपिक एंड टाइटल, दोनों में डिफरेंस क्या होता है। सो हियर इट इज एग्जांपल ऑफ सम टॉपिक्स। हेलो, यस सर, मैं क्लियर हूं ना भाई? यस सर, यस सर, आप आवाज आ रही है, ऑडिबल। ठीक ठीक, आई एम ऑडिबल। देन दीज आर द एग्जांपल ऑफ सम टॉपिक्स। से ड्रग डिलीवरी, आपसे पूछा जाएगा कि आप किस पे काम करना चाहते हैं, या आप अपने टीचर के पास जाते हैं, आप पूछते हो कि सर किस पे काम करूं, आपका ड्रग, आपका सर बोल देगा कि ड्रग डिलीवरी पे काम करिए, दैट इज अ टॉपिक। आपसे कहा जाएगा कि आप सेल लाइन स्टडी पे काम करिए, आपसे कहा जाएगा कि आप सिंथेसिस पे काम करिए, आपसे कहा जाएगा आप साइमल्टेनियस सब्स्टिट्यूशन पे काम करिए, या आपसे कहा जा सकता है कि आप फाइटोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन करिए, एंड देयर आर नंबर ऑफ थिंग्स अंडर द सन, एंड दैट इज फॉर फार्मेसी। सो दोज आर जस्ट टॉपिक्स। Those topics have to be translated into title, because it is not the topic alone that will describe your whole thesis. It is the title that will describe your thesis. The topic will only tell about the crux of the work, the drug delivery. The drug delivery is of hundreds of types. Drug delivery may be of thousands of types. Cancer drug studies can be in hundreds and thousands of fields. Similar thing is with cell line studies, similar with synthesis. So these are only the crux. So research topic, why I am talking again and again about the clarity of the research topic? Because that research topic has then to be translated into a research title which gives the clear cut understanding of your work. Am I clear? Ab aap mein se kis kis ne PhD kiya hua hai? Hello? Yes, sir. कोई एक पीएचडी, हेलो सर, सर मेरी आवाज आ रही है? आ रही है, आ रही है। परंतु मेरा ये गायब हो गया। हाँ, ये आ गया। हेलो सर, सुनाओ।
आप ही के सानिध्य, सर मैंने भी किया है और आप ही के सानिध्य में किया है और इन सारी चीजों पर वर्क किया है एक्सेप्ट सिंथेसिस। हाँ तो इस पे अपन ने काम किया हुआ है, तो मेरा ये कहना है कि आई विल वंस अगेन अभी इसके बाद वाले स्लाइड में इस चीज को थोड़ा सा ज्यादा इलाबोरेट करूंगा मैं कि व्हाई आई एम सो स्पेसिफिक अबाउट रिसर्च टॉपिक, बिकॉज दिस रिसर्च टॉपिक देन हैज टू बी ट्रांसलेटेड इनटू अ टाइटल व्हिच गिव्स द क्लियर कट एक्सप्लेनेशन। अपना 12 बजे से है ना, अभी कितने स्लाइड हो रहे हैं? यस सर, सर कहाँ है? सर को एक बार सर्च कर दो। यस सर, नहीं नहीं अभी तो आई नहीं। अमित सर, ये भी है? हेलो सर, सर आपके यहाँ से प्रॉब्लम आ रही है। अमित सर, आपका शायद म्यूट हो गया है, देखिए प्लीज। हेलो डॉक्टर साहब, हेलो डॉक्टर साहब, इट इज मिस्टर फ्रॉम योर साइड। डीपीटी चल रहा है क्या? तो विजिटर क्या सर? अमित रॉय सर, आप सुन पा रहे हैं? फोन लगाइए, डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट करना पड़ेगा। गौरव, ये सर म्यूटेड तो नहीं है? लैपटॉप से मैं देख रहा हूँ सर, म्यूटेड तो नहीं है? नहीं नहीं म्यूटेड नहीं है सर। हाँ, कुछ और प्रॉब्लम है? कुछ नेटवर्क इश्यू आ रहा है, मैं फोन लगा रहा हूँ। राइट, किसके आगे? निशी सर, निशी के पास है। आप म्यूटेड हो गए सर। हेलो, हेलो, हेलो सर, सर म्यूट है। सर की फोन पर भी आवाज नहीं आ रही। अमित सर, अमित रॉय सर, सर आपकी आवाज नहीं आ रही है। हेलो, हेलो, हेलो सर, ऑडिबल है? फोन लगा के बात कर सकते हैं शायद? ये सर कॉल कर रहे हैं। जी सर, गुड मॉर्निंग। वेरी वेरी ग्रैंड गुड मॉर्निंग सर, हाउ आर यू सर? आपके सामने
ठीक ठाक। क्या बात है, चेहरे की मुस्कान बताती है सर। हेलो। यस सर। यस सर, आवाज आ रही है? यस सर, आवाज आ रही है ना। मेरे को स्लाइड नंबर 18 दिखा दीजिए। 18 सर, 19। स्लाइड नंबर 19 प्लीज। यस सर, स्लाइड नंबर 19। Here only after discussing the slide, because rest of the slides are just so now finally we had talked about so many things about research topic. Now I will be talking about research title. Now what is a research title? An ideal title contains enough words that can effectively describe the content and the purpose of the research. So that is what I was talking about. If the title is too long, this usually indicates that there are too many unnecessary words. If the title is too short, वो भी पूरी तरीके से आपके वर्ड वर्क को डिमॉन्स्ट्रेट नहीं कर पाता। अब मैं यहाँ पे आपको टाइटल का महत्व बता रहा हूँ विद द हेल्प ऑफ टाइटल ऑफ माय पीएचडी थीसिस। सो द टाइटल ऑफ माय पीएचडी थीसिस वाज फाइटोकेमिकल एंड फार्माकोलॉजिकल स्टडी ऑफ सम इथनोफार्माकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स ऑफ छत्तीसगढ़। ये आप लोगों को सुनाई दे रहा है? यस यस यस। अब इसमें गलतियां निकालिए आप। मैंने आज पीएचडी जब खत्म कर ली उसके बाद मैं गलतियां निकाल रहा हूँ, तो मुझे समझ में आ रहा है मैंने ऐसा टॉपिक सिलेक्ट कर लिया था जिसको मैं ठीक तरीके से समझा नहीं पाया, और उसके लिए मैंने ऐसा टाइटल बना लिया कि फाइटोकेमिकल एंड फार्माकोलॉजिकल स्टडी ऑफ सम इथनोफार्माकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स ऑफ छत्तीसगढ़। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे कि कितने सारे कीवर्ड्स हैं। पहला कीवर्ड फाइटोकेमिकल, दूसरा कीवर्ड फार्माकोलॉजिकल, तीसरा कीवर्ड फार्माकोलॉजिकल, और चौथा कीवर्ड वो छत्तीसगढ़। इसमें और भी छोटे कीवर्ड जो है वो क्या है, इंपॉर्टेंट प्लांट। इसमें और भी छोटा कीवर्ड क्या है, स्टडी। तो मैंने क्या किया है यहाँ पे सबसे बड़ी बेवकूफी अपने काम में, कि मेरा जो टाइटल है उसने मेरे टॉपिक के साथ किसी भी प्रकार से सही न्याय नहीं किया। वो क्यों नहीं किया? क्योंकि तो मैंने जब पीएचडी शुरू की थी, मेरे को अपने टॉपिक को मैंने डिराइव ठीक तरीका से किया था, मैंने चूज ही नहीं किया था कि मैं क्या करूंगा। और जब मैंने चूज नहीं किया था, जब मैंने सिलेक्ट नहीं किया था, जब मेरा टॉपिक रैशनल नहीं था, तो उसकी वजह से क्या हुआ, मैंने इस प्रकार से एक वेग प्रकार का, वेरी वेग, वेरी जनरलाइज्ड, हमने क्या किया, एक ऐसा टाइटल बना लिया कि बाद में मैं उस पर जितना भी काम करूं वो कम है। क्यों? क्योंकि मुझे सभी चीजों को सेटिस्फाई करना है, मुझे फाइटोकेमिस्ट्री भी करनी है, मुझे इतना फार्माकोलॉजिकल प्लांट्स भी ढूंढने हैं और छत्तीसगढ़ के ही ढूंढने हैं, ठीक है ना। मैंने बाकी पूरे टॉपिक को तो जर्नलाइज बनाया, मैंने वो स्पेसिफाई कर दिया कि छत्तीसगढ़, जबकि मुझे कहां से शुरू करना चाहिए था। I should have started specifying my topic in my title from the very first word. I should have specified what type of phytochemical study I'll be doing. I should have specified what type of pharmacological study I'll be doing. Okay. तो मैं यहाँ पे इस चीज को इसलिए आप लोगों को दिखाना चाह रहा हूँ कि ये मिस्टेक लगभग हर कोई करता है, और हर कोई करने की वजह से होता ही है अल्टीमेट कि आपका काम ऐसा हो जाता है कि आपको समझ में नहीं आता कि कहाँ पे समेटे, कहाँ पे खत्म करे और कहाँ से शुरू। तो इस पूरे प्रेजेंटेशन के बाद मैं चाहूंगा कि आप इस चीज को हमेशा ख्याल रखिए, इतना स्पेसिफाई मत कर दीजिए कि आपको काम करने में तकलीफ होगी, आपको फ्लेक्सिबिलिटी ना मिले। यहाँ पे उस चीज को मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि आप उसमें फाइन ट्यूनिंग ना कर सके, और आप इसको इतना भी जनरलाइज मत करिए कि आप काम करते करते परेशान हो जाएं और आपका काम समाप्त ना। और यही सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस है जो मैं आपको समझाना चाहूंगा कि व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ सिलेक्शन ऑफ ए टॉपिक। बिकॉज व्हेन यू रिसर्च फॉर सिलेक्शन ऑफ ए टॉपिक, यू आर क्लियर इन योर माइंड, एंड व्हेन यू आर क्लियर इन योर माइंड, यू आर केपेबल ऑफ फॉर्मुलेटिंग ए टाइटल व्हिच डज जस्टिस विद योर टॉपिक,
with does justice with your knowledge, and you can complete your work very easily. So here I would like to conclude now. I have taken lots of your time. I will like to once again thank you all a lot for giving me the opportunity to interact with you and have a dialogue with you. Thank you very much. Thanks a lot. Chatterjee sir. Sir, may I have a request, please? Sir, please. May I have a request, please? Only, sir. Sir, may I can arrange one more webinar from your side? Nothing I would like to say else. May I can go for one more webinar? आप जैसा बोलेंगे सर आपके आदेश दीजिए. मालिक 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 बिठा के रख दिया आपने मेरे को तो मालिक सवा घंटे से मैं हिला रही हूँ. आप मुझे आदेश दीजिए सर किस पे बोलना है मैं उसी पे बोलूंगा. सर मैं चाहता हूँ कि इस टॉपिक को थोड़ा सा और अच्छा एक बात देने और एलाबोरेट कर दो सर. सर मैं 40 बच्चे मेरे पास मैं डेली ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ सर. एवरी डे आई एम फेसिंग द प्रॉब्लम सर. व्हाट शुड बी माय टॉपिक हाउ आई हैव टू वर्क व्हाट शुड बी द वर्क. सो हियर आई वुड लाइक टू से मेक अ रिक्वेस्ट. Yes, sir. Can I have a list of questions from your students so that I can? Yes, surely. Within a couple of hours. Questions भेज देंगे तो मैं दो दिन के अंदर आपको एक अच्छा सा फिर मतलब इसी presentation को थोड़ा सा और elaborate करके इसमें जो उनके questions हैं उनको answer कर सकता हूँ. Sir, अभी आज के talk में हमारे सारे research scholars जुड़े हुए हैं Sage University के. जी. और बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं. सरप्राइजिंग एक सेकंड सर. इट्स अ सरप्राइजिंग दैट ऑल द रिसर्च स्कॉलर्स आर इंक्लूडेड फॉर दिस वेबिनार. यस निर्मल जी प्लीज. सर बहुत सारे लोग कुछ क्वेश्चंस पूछना चाह रहे हैं. आप प्लीज आस्क द क्वेश्चंस. लावण्य लता पांडे मुंबई प्लीज आस्क द क्वेश्चन. यू आर अनम्यूटेड नाउ. Sir. Okay, sir. Sir. Yes. Am I audible? Yes, you are pretty audible. Sir, मैं जानना चाहती हूँ कि अगर मैंने अपने टॉपिक में कोई एक चीज ऐड नहीं की है, सच है, अगर मेरा टॉपिक है इंप्यूरिटी प्रोफाइलिंग जिसमें सिंथेसिस है और इवेल्युएशन है, लेकिन बाद में अगर मैं उसका टॉक्सिसिटी भी स्टडी करना चाहूँ तो वो मुझे अभी इंक्लूड करना चाहिए मेरे टॉपिक में या फिर मैं बाद में भी अपने थीसिस में वो डाल सकती हूँ एज अ पार्ट ऑफ. ऐसा है कि इट इज नॉट श्योर कि मैं वो कर पाऊंगी या नहीं तो क्या करना चाहिए. वेरी गुड. नाउ दिस इज व्हाट एक्चुअली आई हैव नॉट कवर्ड माय 3 ऑफ माय लास्ट स्लाइड्स दैट कुड हैव आंसर्ड योर गिवन आंसर टू योर क्वेश्चन. हाउएवर व्हाट आई वुड लाइक टू नाउ वंस अगेन द नेक्स्ट प्रेजेंटेशन आई विल बी डिलीवरिंग इन दैट आई वुड लाइक टू मेक इट वेरी क्लियर दैट इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टॉपिक एंड टाइटल. Actually, your topic is on certain thing, like you said, impurity profiling. Okay. Yes, sir. That is the synthesis and characterization. So I'm going to synthesize and evaluate them. But that is your topic, impurity profiling. That is your topic. Okay. Yes, sir. This topic title. Okay. Title clarifies your. यहाँ की दे रहे हैं उसके साथ में protein powder और दे रहे हैं आपके साथ दे रहे हैं आपको समझ. Sir, you're not audible, sir. नहीं मुझे बहुत सारे disturbance आ रहे हैं बहुत लोगों की आवाज आ रही है. बच्चों की आवाजें आ रही हैं और भी लोगों की आवाजें आ रही हैं. हेलो. यस सर. जिसको क्वेश्चन नहीं पूछना वो प्लीज अपना म्यूट कर ले. हेलो. यस सर प्लीज. कैन यू वांट सम बैकडोर इंटरव्यू योर टॉपिक. व्हाट यू डू इज दैट सिंपली राइट डाउन like say impurity profile ke naam rakh diya hai samjha and their further studies. Am I clear?
Sir, I'm so sorry. I'm getting so much of background noise. So, like, answer is not clearly audible. Can you please repeat it, sir? But I'm just telling you, when you want to incorporate something from the back door, yeah. Okay, what you have to do is that you have to keep a vague word so that you can incorporate things, so that you can make it flexible, so that you can... impurity profiling. Very good. Yeah. It so is sir, impurity actually, profiling of... I'm just let me complete it. Yeah. If your topic is impurity profiling, make your title as such, impurity profiling of this category of drugs and their further studies. Okay? Okay. So when you add that word, it's studies or further studies, you will automatically, you can incorporate any study that you want. Okay. You got my point? So I can make a title like this? Yes. Certainly. Your title will explain your topic. Your title will highlight your topic. Your important thing is that impurity profiling. That has been included in your title. And you also want to incorporate other studies if time permits. If it is possible. In that case, you add a or you incorporate a vague word. It's further studies. Now that further studies can be number of things. There can be say physicochemical studies, it can be chemical studies, it can be physical studies, it can be solubility studies. So anybody else want to ask anything? Yes sir, thank you sir. Welcome. Anybody else? You unmute. अपने आप को अनम्यूट करके आप पूछ सकते हैं या चैट बॉक्स में भी ड्रॉप कर सकते हैं आपके क्वेश्चन। सर गेट रेडी फॉर नेक्स्ट वेबिनार। ओके सर। थैंक यू सर। थैंक यू। ओके सर सेंड मी क्वेश्चंस एंड आई विल आंसर टू देयर क्वेश्चंस। सर। खुशबू कुछ पूछना चाह रही है खुशबू अरोरा। दूसरे का टाइम हो गया सर ओके सर आप समराइज हाँ सर सर मेरा ये कहना कि सर प्लीज गेट रेडी फॉर द नेक्स्ट वेबिनार इसके आगे तो मैं आपकी और कोई तारीफ कर नहीं सकता सर सॉरी सर आई एम वेरी मच हैंडीकैप ठीक है ना आई एम थंब प्रिंटर आई एम वेरी लेस नॉलेजेबल पर्सन बट माय होल attitude is given by only one word that is get ready for next webinar sir thank you very much sir. I think it is more than enough thank you very much sir sir my pleasure excellent sir thank welcome. You very much welcome thank you very much for the whole SAGE University and on behalf of Institute of Pharmaceutical Sciences, SAGE University. Thank you, sir. Thank you very much for a wonderful session. Thank you, sir. Thank you.